ऐसी पत्नी भी किस्मत वालों को ही मिलती है। दरअसल दोस्तों, इस लड़की को एक बहुत ही खतरनाक बीमारी होती है, इसलिए आज डॉक्टर इस लड़की को बोल देते हैं कि देखिए, आप कल का दिन नहीं देख पाएंगे। इतना सुनकर ये लड़की वहीं पर रोने लग जाती है और फिर रोते हुए अपने घर पर आकर अपने पति और बच्चों के लिए टैलेंट से आखिरी निशानी बनाने लग जाती है, क्योंकि ये लड़की कल का दिन नहीं देख पाएंगी। फिर ये लड़की अपने कमरे को बंद करके एक बैंगन को लेकर सिलिकॉन लिक्विड में डाल देती है। उसके बाद सीमेंट का पानी भी डाल देती है और फिर 2 घंटे तक उसे अच्छे से सूखने देती है। उसके बाद उसे बाहर निकालने लगती है। लेकिन दोस्तों, क्या लगता है, क्या ये लड़की मरने से पहले अपने परिवार के लिए कोई आखिरी निशानी बना पाएगी? पर उसे देखने से पहले मेरे बालक, मुझे इग्नोर मत करना। अगर तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है तो मेरा आशीर्वाद तुझ पर सदैव बना रहेगा। देखो, ये लड़की अंत में कितना मस्त चीज बना देती है।